आज इवांशिका क्या पढ़ाने जा रही हैं? आज अभी आ सभी को सिखाने, हाँ, इंग्लिश के 3 अक्षर वाले शब्द हैं जिसमें हमारा वावल, पहला वावल कौन सा है? ए। पहला स्वर कौन सा है? ए। तो जिन शब्दों में ए आता है उसको पढ़ाने जा रही है इवांशिका। स्टार्ट करिए इवांशिका। पेन, नीचे कैट, ड एब डैब, ल, हाँ लैब, वेरी गुड। बैड, कैट, कैप, वेरी गुड। गैप बेटू, हाँ गैप। लैप, लैप, वेरी गुड। फैक्स, क्या क्या? फैक्स, गुड। मैक्स, नेक्स्ट। टैक्स, वेरी गुड। डे, ड, डे। तो आज हमने क्या पढ़ा है? साउंड ऑफ वॉवेल ए, मतलब ए से जो भी शब्द शुरू होते हैं उनकी आज हमने पढ़ाई की है। अभी आप सभी को 2 शब्द वॉवेल ए से लिख के दिखाने हैं। जल्दी जल्दी अपने मन में जो पहले 2 शब्द आए उनको लिख के दिखाइए इंग्लिश में। चलिए फास्ट।